सृष्टि है अवपात उत्तर पश्चिम बंगोपसागर पार्श्ववर्ती पश्चिम बंग और बांग्लादेश उपकूल में आज सकाळ 5:30 समय सृष्टि होईछि अवपात। पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करने सहित आगामी 24 घंटा मध्य पश्चिमबंग उपकूल हेबा संभावना रही। यार प्रभाव में राज्य में अत्यंत प्रबल वर्षार संभावना रही। आसंता 24 घंटा पर जारी होईछि रेड अलर्ट। अत्यंत प्रबल वर्षा नहीं केन्दुझर मयूरभंज जिला को रेड अलर्ट जारी करा जायछि। खाली वर्षा नुहे वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी सहित पवनर बेग 40 ରୁ 50 किलोमीटर रहिबो, जोंथिपाई सतर्क सूचना जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। सेहीपरि सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, बालेश्वर, भद्रक जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना थिबारु ऑरेंज अलर्ट जारी करा जायछि। बाकी 18टी जिला को प्रबल वर्षा पई हलदिया चेतावनी बा येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। 29 तारीख पर्यंत राज्य में वर्षार संभावना थिबा बेले 27 तारीख पर वर्षार परिमाण कमिबो। एपटे अवपात प्रभाव में समुद्र अशांत रहिबा आशंका थिबारु आसंता 5 दिन पर्यंत मत्स्यजीवी को समुद्र भीतर को जीवाकू बारण करा जायछि। गत 24 घंटे सर्वाधिक वर्षा कोरापुट कोटपाड़ में 129.0 मिलीमीटर वर्षा होइतिबा बेले 20टी स्थान में प्रबल वर्षा होइतिबा नै मध्य रेकर्ड होइछि। सृष्टि होइछि अवपात उत्तर पश्चिम बंगोपसागर पार्श्ववर्ती पश्चिम बंग और बांग्लादेश उपकूल में आज सकाळ 5:30 समय अवपात सृष्टि होइछि। उत्तर पश्चिम दिगरे गति करने सहित आगामी 24 घंटा मध्य पश्चिमबंग उपकूल मुहांबार संभावना रही। आउ जार प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में अत्यंत प्रबल वर्षार संभावना रही। आज दिन तमाम विभिन्न स्थान में जारी रही झिपिझिपि वर्षा, किंतु आसंता 24 घंटा पई रेड अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग। अत्यंत प्रबल वर्षा पई 2टी जिला को रेड अलर्ट जारी करा जायछि। केन्दुझर और मयूरभंज रे अत्यंत प्रबल वर्षार संभावना रही। खाली वर्षा नुहे वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी हेबो, ता सहित पवन बहिबो। पवनर बेग घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर रहिबा नै पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जायछि। सतर्क सूचना जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। ता सहित सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, बालेश्वर, भद्रक एही सबु जिल्ला रे प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना थिबारु ऑरेंज अलर्ट जारी करा जायछि। अन्य जो 18टी जिला रहिला से 18टी जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायछि। एठी प्रबल वर्षार संभावना रहिछि। 29 तारीख पर्यंत राज्य में वर्षार संभावना थिबा बेले 27 तारीख पर किंतु वर्षार परिमाण टिके कमिबो। अवपात प्रभाव में समुद्र जेहेतु अशांत रहिबो सेथिपई आसंता 5 दिन पर्यंत आजिठू 25, 26, 27, 28 और 29 तारीख यही 5 दिन पर्यंत मत्स्यजीवी को समुद्र भीतर को जीवाई बारण करा जायछि। एवं गत 24 घंटार रेकर्ड को जदि देखा जाए तेबे सर्वाधिक वर्षा कोरापुट कोटपाड़ में 129.0 मिलीमीटर वर्षा होइतिबा रेकर्ड होइछि। 20टी स्थान में प्रबल वर्षार रेकर्ड होइछि। आज सकाळु मध्य राज्यर विभिन्न स्थान में जारी रही झिपिझिपि वर्षा एवं समय बढ़िबा सहित जेतेबेले जो अवपातटी सृष्टि होइछि ताहा पश्चिम आ उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो। आगामी 24 घंटा मध्य पश्चिमबंग उपकूल मुहा हेबो एवं उपकूल मुहा जेतिकी होउथबो अवपात्री ए वर्षार परिमाण सेतिकी बढ़िबो। सेतिपई 2टी जिला को रेड अलर्ट जारी करा जायछि। विशेषकर जो उत्तर ओडिशा कथा कहा जाउछि केन्दुझर मयूरभंज कथा कहंतु एठी अत्यंत प्रबल वर्षा केवल वर्षा नुहे बिजुली घड़घड़ी सहित पवन बेग घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगरे बहिबो। सेथिपई रेड अलर्ट जारी करा जायछि एई 2टी जिला को। ता सहित जदि आपण देखिबे सुंदरगढ़ कथा कहंतु झारसुगुड़ा, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, बालेश्वर एवं भद्रक एई जिला को ऑरेंज अलर्ट जारी करा जायछि। एठी प्रबल अति प्रबल वर्षार संभावना रही। एवं अन्य जो 18टी जिला रहिला ताकू मध्य दिया जायछि येलो वार्निंग, अर्थात पूरा ओडिशा रे वर्षार संभावना रही। एवं 29 तारीख पर्यंत पूरा राज्य में वर्षा जारी रहिबो। जदिओ 27 तारीख पर वर्षार परिमाण टिके कमी पारे किंतु वर्षा लागी रहिथिबो। आ सेथिपई आजिठू आरंभ करी 25 तारीख, 26 तारीख, 27, 28 और 29 तारीख ये 5 दिन समुद्र अशांत रहिबो। सेथिपई मत्स्यजीवी को बारण करा जायछि 5 दिन समुद्र भीतर को जीवाई। एवं गत 24 घंटार तथ्य मध्य आमे आपनक सामने रखुतलु। सबुठु अधिक वर्षा कोरापुट कोटपाड़ रे रेकर्ड करा जायछि 129.0 मिलीमीटर वर्षा। 20टी स्थान में प्रबल वर्षार रेकर्ड करिछि पाणीपाग विभाग।
ये पूरा तथ्य आम आपण सामने रखुचु 28 तारीख जाए राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा 29 तारीख पर्यंत वर्षार संभावना थिबा पाणीपाग विभाग पक्षरु सूचना दिया जाइछि एवं सबुठु बड़ कथा केतेकांश रे प्रबल वर्षा होई पारे आमे प्रतिक्रिया आपनको सुनाउछु पाणीपाग विभाग पक्षरु। वर्तमान अवगतटी रही कोस्टल वेस्ट बेंगल आ पाखापाखि नॉर्थ वेस्ट बे ऑफ बेंगल एवं बांग्लादेश एरिया रे जोटा फल आमर ओडिशा रे आगामी 24 घंटा प्रबल अति प्रबल एवं अत्यंत प्रबल वर्षा भी होबार संभावना रही। जमी आगे जब देखा फोरकास्ट आज आगामी 24 घंटा प्रबल अति प्रबल किसी स्थान सहित अत्यंत प्रबल गोटे कि दुईटा स्थान में होबार संभावना रही। जमीक मयूरभंज केउंझर जिला ता सहित प्रबल अति प्रबल वर्षा गोटे कि दुईटा स्थान होबार संभावना रही। जमीक सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा देवगढ़ संबलपुर अनुगुल ढेंकानाल जाजपुर भद्रक बालेश्वर एवं केन्द्रापड़ा जिला ता सहित प्रबल वर्षा गोटे कि दुईटा स्थान में होबार संभावना रही। जमीक जगतसिंहपुर कटक खोर्धा नयागढ़ बौद्ध सोनपुर बरगढ़ नुआपड़ा बलांगीर कोरापुट कंधमाल मालकानगिरी जिले में कलाहांडी जिले में भी होबार संभावना रही। काली प्रबल अति प्रबल वर्षा होबार संभावना रही गोटे कि दुईटा स्थान जमी सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर ता सहित प्रबल वर्षा गोटे कि दुईटा स्थान में होबार संभावना रही। जमीक केउंझर ढेंकानाल अनुगुल सोनपुर बरगढ़ बलांगीर नुआपड़ा जिले में आ 27 तारीख रे प्रबल वर्षा गोटे कि दुईटा स्थान में होबार संभावना रही। मयूरभंज केउंझर सुंदरगढ़ 28 तारीख में प्रबल वर्षा गोटे कि दुईटा स्थान में होबार संभावना रही। जमीक मयूरभंज केउंझर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ 29 तारीख में भी प्रबल वर्षा गोटे कि दुईटा स्थान में होबार संभावना रही। मयूरभंज केउंझर बालेश्वर सुंदरगढ़ किंतु आगामी 24 घंटा पर वर्षार परिमाण धीरे धीरे कमिबार संभावना रही। फिशरमैन वार्निंग दि जाइए मत्स्यजीवी मानू आगाई दि जाइए आगामी 5 दिन पर्यंत मत्स्यजीवी मानू समुद्र भितर को जावाक मना कर समुद्र अशांत रहित वर्षा सहित पवन रही संभावना रही। आगामी 24 घंटा